हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना और साथ ही साथ सब्सक्राइब करना और उसके पास में बने बेल आइकन को भी। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इंडोर और आउटडोर सेटअप के फ़ायदे और नुकसान क्या है, एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज ऑफ इंडोर एंड आउटडोर सेटअप। तो आप में से कई दोस्तों ने, कई भाइयों ने सेटअप इंडोर में बना रखा होगा तो कई ने आउटडोर में बना रखा होगा। तो इंडोर और आउटडोर सेटअप के बेनिफिट, एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज क्या क्या है, आज की वीडियो का टॉपिक वही है। तो चलिए देर ना करते हुए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले बात करते हैं इंडोर और आउटडोर सेटअप होता क्या है। तो बेसिकली जो घर के अंदर होता है या किसी परमानेंट छत के अंदर होता है वो होता है इंडोर सेटअप। और जैसे कोई बाहर होता है, यानी आपने जैसे किसी लॉन में बना रखा है या पार्क टाइप जगह में बना रखा है या फिर आपने अपने घर के छत के ऊपर बना रखा है, तो वो होता है आउटडोर सेटअप। यानी जैसे खुले आसमान के नीचे जो भी सेटअप बनाए जाते हैं वो होते हैं आउटडोर सेटअप। और किसी घर में जैसे आपके पास कोई रूम वगैरह खाली है और आपने वहाँ पे केजेस बाई केजेस या फिर कॉलोनी बनाई हुई है तो वो होता है इंडोर सेटअप। तो फ्रेंड्स, इनका जो पहला पॉइंट है, यानी पहला एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज है, वो है टेम्परेचर का। अगर आप कोई भी केजेस या कॉलोनी आपके इंडोर में है तो आप इजीली उसका टेम्परेचर कंट्रोल कर सकते हैं, चाहे वो गर्मियों में हो या चाहे सर्दियों में हो। इवन आप बारिश के मौसम में भी उसका टेम्परेचर अच्छे से कंट्रोल कर सकते हैं। बट आउटडोर में आप कर सकते हैं, पर वो थोड़ा सा मुश्किल वाला काम हो जाता है। जैसे आप इंडोर में आपने अगर सेटअप लगा रखा है तो आप उसमें टेम्परेचर के लिए, टेम्परेचर मापने के लिए टेम्परेचर रिकॉर्डर लगा सकते हैं और साथ ही साथ आप उसके अकॉर्डिंग बल्ब वगैरह जला के उसमें टेम्परेचर को कंट्रोल कर सकते हैं। और गर्मियों में कूलर वगैरह लगा सकते हैं, पंखे वगैरह लगा सकते हैं। पर आउटडोर सेटअप में ये थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो फ्रेंड, दूसरा जो पॉइंट आता है वो होता है वेंटिलेशन का। आप में से कई लोगों ने देखा होगा कि गर्मियों में परिंदे मर जाते हैं, या वो जो अगर इंडोर में होते हैं हाँफते रहते हैं, वो दिन भर अपने पंख वगैरह फुला के बैठे रहते हैं, या कई बार वो नहाते रहते हैं, जिनके कारण वो कई बार बीमार हो जाते हैं और उसके कारण मर भी जाते हैं। तो अगर आपने इंडोर में सेटअप लगा रखा है तो आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, वो है वेंटिलेशन। चाहे वो गर्मी में हो तो आपको वेंटिलेशन की ज़रूरत पड़ती ही है, और सर्दियों में वेंटिलेशन की ज़रूरत पड़ती है, पर गर्मी के मुकाबले वो कम होती है। बट अगर आउटडोर में आपने सेटअप लगा रखा है तो आपको ऐसे कोई वेंटिलेशन की प्रॉब्लम नहीं आएगी, क्योंकि आउटडोर का पूरा एरिया ओपन होता है। तो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं पॉइंट नंबर 3 की। पॉइंट नंबर 3 जो है वो है सनलाइट। तो फ्रेंड्स, अगर सनलाइट की बात करते हैं तो मोस्टली जो आउटडोर वाले सेटअप होते हैं उनमें सनलाइट पूरे दिन भर रहती है, जब तक चाहे जब तक सूरज उगता है और जब तक सूरज ढलता है शाम तक सनलाइट रहती है। बट अगर इसी की तुलना अपन इंडोर सेटअप से करते हैं तो इंडोर सेटअप में ये पॉसिबल नहीं हो पाता कि सभी पेड़ को या सभी कॉलोनी को, सभी बर्ड्स को सनलाइट मिल रही हो। सनलाइट जो होता है, सनलाइट से इनको विटामिन D3 मिलता है, जो बर्ड्स के लिए बहुत ही अच्छा होता है। तो अगर आप इंडोर में बर्ड्स को रखते हो और उनमें सनलाइट ढंग से प्रोवाइड नहीं हो पाती, सनलाइट ढंग से नहीं पहुंच पाती, तो आपको विटामिन D3 के लिए अलग अलग मेडिसिन और सप्लीमेंट्स यूज़ करने पड़ते हैं ताकि आप उनसे अच्छी दी ले सकें। बट आउटडोर सेटअप में ऐसा कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं होती है। सो फ्रेंड, अब बात करते हैं पॉइंट नंबर 4 की। पॉइंट नंबर 4 जो है वो है डिस्टर्बेंस। तो मोस्टली जो सेटअप आउटडोर्स में बने होते हैं उनमें आप देख सकते हैं कि कई जैसे बिल्ली हो गए, कुत्ते हो गए, बाज हो गए। अगर आपने छत के ऊपर बना रखा है तो बाज हो गए, ये सब इनको आकर डिस्टर्ब करते हैं, जिसके कारण इनके ब्रीडिंग में थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है। वैसे तो नहीं कहता कि ब्रीड नहीं करती, बट थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है। पर अगर इसी की तुलना आप इंडोर सेटअप से करते हैं तो इंडोर में किसी भी प्रकार की, किसी भी तरह की डिस्टर्बेंस होने का खतरा नहीं रहता, क्योंकि आप एक मास्टर केज में या फिर आ, एक रूम में रखते हैं, जिसके कारण ये सब बिल्ली वगैरह आने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा कम होते हैं। सो फ्रेंड, अब बात करते हैं पांचवें और लास्ट पॉइंट की। पांचवा जो पॉइंट होता है वो होता है बर्ड्स का निकल के भाग जाना। जैसे अगर आपने इंडोर में बना रखा है सेटअप, तो इंडोर में मोस्टली मास्टर केज की ज़रूरत नहीं होती। इंडोर में आप किसी रूम में या किसी हॉल में रखते हैं जो चारों तरफ से घिरा हुआ होता है।
चारों तरफ से घिरा हुआ रहता है, जिसके कारण अगर बाई चांस कोई बर्ड निकल भी जाता है अपने केज से, अपने कॉलोनी से, तो आप उसको आराम से पकड़ सकते हैं। उसके 90% चांस होते हैं कि आप उस बर्ड को पकड़ सकते हैं। बट यही चीज़ अगर आपने आउटडोर सेटअप में लगा रखा है, आउटडोर सेटअप आपने लगा रखा है और उसमें कोई मास्टर केज वगैरह की आपने व्यवस्था नहीं की है, तो उसमें ये होता है कि अगर बर्ड बाई चांस निकल जाता है तो वो फिर उड़ ही जाता है, वो बर्ड आपको दोबारा नहीं मिल पाता है। तो इंडोर और आउटडोर सेटअप के ये फ़ायदे हैं। और साथ ही साथ अगर आप आउटडोर में रखते हैं बर्ड्स को, अगर आप आउटडोर में बर्ड्स को रखते हैं, तो बर्ड्स जो होते हैं वो सारे दिन भर खुले आसमान के नीचे रहते हैं, जिसके कारण वो खुला आसमान देख पाते हैं, चारों तरफ हरियाली वगैरह देख पाते हैं, तो इससे बर्ड्स खुश रहते हैं। पर इंडोर में ये सब चीज़ें पॉसिबल नहीं हो पाती है। तो आप इंडोर के भी कुछ फ़ायदे हैं, आउटडोर के भी कुछ फ़ायदे हैं। तो फ्रेंड, कुछ बर्ड ऐसे होते हैं जिनका सेटअप आपको सिर्फ इंडोर में ही बनाना चाहिए, जैसे एक्जोटिक फ्रिंच हो गए। आप जानते हैं फ्रिंच को जो बेसिकली बीमारी होती है उनका होता है ठंड लगना। तो आउटडोर सेटअप में मोस्टली जैसे सर्दियों का मौसम है तो आउटडोर सेटअप में मोस्टली फ्रिंच को ठंड लगने की बीमारी हो ही जाती है। तो इसी कारण अगर आपने कोई एक्सपेंसिव फ्रिंच ले रखा है, जैसे गोल्डन आउल, लॉन्ग टेल वगैरह फ्रिंच आपने ले रखे हैं, तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप इंडोर ही सेटअप तैयार करें, क्योंकि आउटडोर सेटअप में इनकी केयर थोड़ी सी मुश्किल हो जाती है। इसलिए आप इंडोर सेटअप में ही इनका काम करें। और साथ ही साथ जैसे बजरी हो गए या लवबर्ड वगैरह हो गए, तो इनको ठंड लगने की इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती। तो इसी के साथ आप इनको आउटडोर सेटअप में भी इनका आउटडोर